स्वागत है मेरे चैनल में। आज मैं आपको एक ऐसी ट्रिक दिखाने जा रहा हूँ जिस ट्रिक से आप इजीली अपनी जो रैंक पुश कर सकते हो। पर मैं वही बरमुडा में खेल के दिखाऊंगा। जैसे मेरा वीडियो कंप्लीट हो जाएगा मैं गेम लीव करने वाला हूँ क्योंकि मेरे पास टाइम नहीं है। 10 से 15 मिनट है, तो हम चलते सोलो में स्टार्ट करते हैं गेम को लेके अपना मैप। तो सिंपली कोई प्रो प्लेयर सामने आ जाता है तो फिर हम कभी कभी उनको टक्कर दे देते हैं। टक्कर दे नहीं सकते, हमारे पास अच्छा वेपन नहीं होता, उनके पास MP40 तो MP40 से वो डैमेज दे देता है। फिर कोई लोग बच जाते हैं उससे और इधर उधर भागते हैं, तो उनकी पैरों की आवाज़ सुन के वो हमारे पास आ जाता है। तब बिना पैरों की आवाज़ सुने आप अपने से अपनी वो क्या बोलते तो निकल सकते हो उनके बहुत दूर। तो इस ट्रिक आपको बताने जा रहा हूँ मैं इस वीडियो में। तो लाइक शेयर कमेंट कीजिए मेरे वीडियो को और सब्सक्राइब कीजिए चैनल को, जिससे मेरी वीडियो सबसे पहले आपको मिल सके। तो ये है प्रो हुआ तो कुछ बड़ी बात नहीं हुई है। प्रो प्लेयर तो मुझे बहुत मिल रहा है आजकल, हैकर भी मिल रहे हैं मुझे, हैकर जिनकी वजह से मेरा दिमाग और पागल हो जाता है। सोल्डिंग आउट हो चुकी होगी, क्या करना है, ये भी सोल्ड आउट हो गया। ओके ठीक है। तो भाई आप सभी को पता है यार, मेरी आईडी तो बंद रहती है, जिसके कारण मैं कुछ खेलता नहीं इस आईडी में। तो ये मोबाइल जो है वो मेरा थोड़ा बहुत तो लैग बहुत मारता है, इसलिए मैं खेलता नहीं उसमें फ्री फायर। मैं दूसरे मोबाइल में खेलता हूँ मैं फ्री फायर, क्योंकि पापा ने ले लिया, पापा का मोबाइल फूट गया तो इसलिए ये सॉफ्ट चलते इसमें लैग नहीं मारता। मेरा जो दूसरा मोबाइल है उसमें लैग मारता है। किधर है यार, इधर है, अच्छा ठीक है, इधर फिर टेंशन की बात नहीं है। और इसका नाम कैसा है, डिसाइड जो है वो तीसरा नंबर वाला प्लेयर का नाम बहुत सही लग रहा है मेरे को यार, ऐसे ही नाम मेरे को बनाना है। पर यार इतना जेम्स मतलब मैं पैसे से खरीदना मेरे को आता है, पर मैं नहीं खरीदूँगा। एक बार मेहनत से मैं कमाना चाहता हूँ एक बार। तो मेहनत कमाई अच्छा रहता है यार। वो लोग क्या करते हैं, इविल पास लेते हैं और फिर डायरेक्टली ये कर देते हैं, बैजेस सीधे फुल, ऐसे ही होता है। और मेहनत की बैजेस कमाओ यार। ये हैकर प्लेयर भी ऐसे ही कर रहे हैं सारे। ये मतलब क्या, एक गोली मारी तो हेडशॉट लग के नॉकडाउन सीधा, एक गोली लगी हेडशॉट लग के सीधा मर गया। तो क्या यार, ये तो बहुत बड़ी ना इंसाफ़ी हो रही है हमारे साथ। अरे ठीक है मान जाता हूँ मैं, पर ऐसी ना इंसाफ़ी नहीं चाहिए। हमारे पास देखो 2 मेडिकेट आ चुके हैं। अभी मैं दिखाता हूँ क्या ट्रिक क्या है ये वाली। तो अभी भी मशरूम ऐसे खाना है, मतलब मैं ऐसे ही बता रहा हूँ। तो ये ट्रिक जो है वो सिंपल है। फर्स्ट जोन में तो मैं अंदर रह सकता हूँ आराम से, मतलब जोन के अंदर खेल सकता हूँ। तो फर्स्ट मैं डैमेज लूँगा, कोई बंदा मिले तो मेरे को डैमेज कर देगा, अच्छा हो जाएगा। मेरे को डैमेज चाहिए, डैमेज। कोई बंदा आसपास दिखे तो ठीक। लेवल 3 का हेलमेट, वाह। वैसे हेलमेट से कुछ फ़ायदा होता नहीं है, क्योंकि हेडशॉट लगना मेरे को आज तक की सिर्फ 2 ही बार हेडशॉट लग चुका है। कि मैं लूट ऐसे एक जगह पर खड़ा रह के नहीं मारता हूँ, जैसे मैं अभी मार रहा था घर के अंदर। ऐसे बैठ के सिंपल ऐसे बैठ के रोटेट बैग ओपन एंड ऐसे रोटेट, ऐसे सिंपली लूट मारता हूँ मैं, जिसके कारण मैं आराम से जो है वो ले सकता हूँ। इसलिए इजी बात ही है। तो मैं अभी दिखाता हूँ, रुको मेरी SMG से थर्मल स्कोप ले लो क्या हर जल्दी। मेरे को कोई डैमेज करे तो अच्छा है ना यार, डैमेज तो चाहिए मेरे को थोड़ा। तो मैंने मशरूम खा लिया यार मैं डैमेज मिलने के बाद। हाँ डैमेज मिल गया। हाँ तो हमें डैमेज मिल चुका है। तो देखो अभी पैरों की कदमात की आवाज़ आपको आ रही है। रुको मैं थोड़ी देर चुपचाप बैठा, फिर आपको आवाज़ आ जाएगी। आ रही है ना, अभी नहीं आएगी। मैं ऐसे ही बता रहा हूँ, ट्रायल में लाइफ कम कर रहा हूँ अपने थोड़ा। तो हो चुकी है। तो मेडिकेट देखो नहीं आ रही है, पैरों की आवाज़। अभी HP फुल हो गए, ठीक है। तो पैरों की आवाज़ नहीं आ रही है। और दिखाता हूँ, और एक बार दिखा रहा हूँ मैं, और एक बार। तो भी इस बार मैं लंबा डैमेज लूँगा। फिर मर भी सकता हूँ क्या नीचे गिरने के बाद? नहीं मरूँगा ना, हाँ ठीक है। ये लंबा डैमेज, अभी देखो
देखो बिल्कुल पैरों की आवाज़ नहीं आ रही, बिल्कुल। अब ऐसे करके बहुत दूर जा सकते हो, पर कंटिन्यू कंटिन्यू दबाना है। और देखो मैं फास्ट भी ऐसे जा रहा हूँ, फास्ट भी जा रहा हूँ ऐसे। देखो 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 22 देखो बहुत फास्ट जा रहा हूँ, ऐसे भी फास्ट भी बहुत जा रहा हूँ। ऐसे आप प्रो प्लेयर से बच सकते हो। फिर एक आधी कवर ले लेना और छुप जाना और मेडी किट यूज़ कर लेना। उसके बाद वो जैसे ही आया ऐसे कूद के सारा मार लेना, ठीक है। ऐसे कूद के सारा मार लेना, ऐसे कूद के ऐसे मार लेना, ऐसे कूद के ऐसे मार लेना, ऐसे कूद के ऐसे कूद के ऐसे मार लेना भाई। तो और एक बात बता दूँ मैं यार, मतलब मेरा जो कमेंट सेक्शन में एक बंदे ने मैसेज किया था, मेरे को पता नहीं वो बंदा कौन सा है। तो वो बोल रहा था यार कि हम मतलब एक रैंक मैच में बिना मतलब छुप छुप कर हम किल कैसे करें। मैंने बोला यार तुम छुप छुप के किल मत करने की बात मत करो मेरे सामने। अगर खेलना तुम हिडन प्लेसेस दिखाता हो, हिडन प्लेसेस, जो हिडन प्लेसेस कोई कवर नहीं है मेरे पास, कवर ले लूँ। तो देखो मैंने अभी इसीलिए प्रो प्लेयर को ठोक दिया। तो बहुत इजी काम था उसको मारना। उसके पास जो है वो कौन सी क्या बोलते हैं उसको, वो थी शॉटगन। तो ये शॉटगन तो मैं भी यूज़ करता हूँ, उसमें कुछ खास बात तो नहीं है। तो किधर है क्या मेरा थर्मल स्कोप? इधर थर्मल स्कोप। मिल पर कोई होगा तो देखेंगे, मिल पर कोई होगा तो देखेंगे, नहीं होगा तो फिर ठीक है। कोई मारेगा तो अच्छा है। कोई है ही नहीं मिल पर, मिल पूरा खाली है। ओके डैमेज मिल चुका है मेरे को। देखो बिल्कुल पैरों की आवाज़ नहीं आ रही, बिल्कुल पैरों की आवाज़ नहीं आ रही है यार। ये वीडियो मैं इसलिए बना रहा हूँ कि आपका भला हो, मेरा भला हो या नहीं हो। पर देखो आप कूद भी सकते हो, पैरों की आवाज़ नहीं आ रही है। तो इजीली यार पैरों की आवाज़ नहीं आ रही है। देखो फिर मैं कूद जाता हूँ, फिर डैमेज मिलता है, फिर भी पैरों की आवाज़ नहीं आ रही है, नहीं आ रही है पैरों की आवाज़। तो यही था मेरा आज का वीडियो। नेक्स्ट वीडियो बनाना सकते हैं, तब तक के लिए बाय। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर कमेंट करिए, सब्सक्राइब कीजिए चैनल को। तो ठीक है तब